BMW का ये 3 सीरीज गाड़ी है। इसमें क्या हो रहा है ना, एक्चुअली ये गाड़ी अपने स्टार्ट करेंगे ना, जब भी इसमें हल्का सा वाइब्रेशन हो रहा है और हल्का सा मिसिंग कर रहा है, मतलब ऐसा आरपीएम जो है ना अप डाउन होता है, ये प्रॉब्लम इसके अंदर है। और डिस्प्ले में चेक इंजन लाइट शो कर रहा है क्लस्टर मीटर में अपना जो है, तो इधर आप देख सकते हो। तो यहाँ देख सकते हो इसे क्लस्टर मीटर में ये चेक इंजन लाइट जो है ना इधर शो कर रहा है, तो इसको भी स्कैन करके रीड करेंगे, चेक करते क्या फॉल्ट कोड आ रहा है। क्योंकि ये गाड़ी जब भी ड्राइव करेंगे ना या कभी कभी स्टार्ट करेंगे तो आरपीएम अप डाउन होता है, कैसे आइडल करता है, आइडल में मारता है झटका। अभी गाड़ी बंद करके वापस स्टार्ट करता हूँ। तो वाइब्रेट मार रहा है गाड़ी, तो देखते हैं स्कैनिंग करके। ये अपना 2007 का मॉडल है, E90 ट्रिप गवर्नमेंट कोड 3 सीरीज है, 320i। इधर देख सकते ऑटो है, N46 इंजन है। तो नेक्स्ट करते हैं इसको। टर्न ऑफ द इग्निशन स्विच। इसको ओके करते, वीडियो पॉज करते जब तक के लिए कि थोड़ा समय लग रहा है। वीडियो ऑन रखो तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, इसके लिए पॉज कर लेता हूँ, फिर समय काफ़ी लग रहा है। 98 हो गया, इधर देख सकते हो समय लग रहा है इसमें थोड़ा। 99 हो गया, 100 हो गया है। तो यहाँ पे ECM अपना जो ECM इंजन कंट्रोल मॉड्यूल है ना, उसमें देख सकते हो इसमें 2867 DME वाल्ट्रॉनिक इंटरनल फॉल्ट दिखा रहा है। फॉल्ट वाल्ट्रॉनिक पावर लिमिटेशन सर्वो मोटर, यानी जो इसका इलेक्ट्रॉनिक का मोटर आता है ना वाल्ट्रॉनिक का, ये उसका फॉल्ट अपने को दिखा रहा है इंटरनल, यानी जो इसका मोटर है उसमें प्रॉब्लम है ये। तो एक बार इसका फिर भी मैनुअल चेक कर लेंगे, वायरिंग वगैरह सर्किट वर्किट क्या है। इसके बाद में नीचे क्या दिखा रहा है, ABS एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम में दिखा रहा है, ब्रेक पैड वायर का है, तो ब्रेक पैड वायर का फ्रंट एक्सल का। और ये FRM फुटबॉल मॉडल में ड्राइवर मिरर वगैरह का सब है, मिरर सेंसर का, रेड लाइट हाइट सेंसर, डीप बीम लाइट, सब लाइट और सेंसर वगैरह का दिखा रहा है। तो अपने को इसका काम करने का ECM जो है ना इंजन कंट्रोल मॉड्यूल का, तो इसके पहले एक बार इसको क्लियर कर लेते हैं, देखते फॉल्ट कोड जा रहा है या नहीं जा रहा है। सॉरी, इग्निशन स्विच ऑफ 10 सेकंड के लिए, स्विच ऑफ, सेकंड स्विच ऑन, स्विच ऑन। देख सकते हैं यहाँ पे नो फॉल्ट कोड आ गया ECM में, पहले फॉल्ट कोड शो करा था। और वापस से स्टार्ट करके वापस से स्कैन करके चेक करेंगे अभी। तो देख सकते हैं फॉल्ट कोड मेमोरी अपना क्लियर हो गया अभी ये। तो इसमें FRM राइट हाइट सेंसर का प्रॉब्लम दिखा रहा है, तो इसका अपने को काम। तो ये देख सकते हो। तो अभी इसको वापस से स्टार्ट करके चेक करता हूँ, वापस से अब फॉल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो देख सकते हैं मैंने गाड़ी स्टार्ट किया अभी, वापस से मैंने सर्विस का एक लाइट आ रहा है। तो ये देख सकते हो वापस से अपना चेक इंजन लाइट वापस से आ गया है। इसको वापस से रीस्कैन करके चेक करता हूँ। इधर से बैक जाता हूँ और सिस्टम सिलेक्शन में जाता हूँ और ड्राइव अपना ECM को स्कैन करता हूँ सिर्फ। तो तब देख सकते हो इसको रेड फोल्ड करता हूँ।
तो वापस से वही सेम फोल्ड आ रहा है, हिस्ट्री में भी गया हुआ है, यानी जाके फोल्ड आ रहा है जो हिस्ट्री में दिखा रहा है, ये करंट में भी आ गया, देख सकते हो। वॉल्ट्रॉनिक पावर लिमिटेशन सर्वो मोटर का प्रॉब्लम दिखा रहा है। आप ये फॉल्ट कोड भी देख सकते हो। तो चेक करते हैं इसको मैनुअली भी क्या है। अगर अपना वायरिंग वगैरह सब ओके है तो फिर इसका ये वॉल्ट्रॉनिक का मोटर का प्रॉब्लम रहेगा, फिर उसे अपने को रिप्लेस ही करना पड़ेगा, क्योंकि इंटरनल फॉल्ट है, इधर देख सकते हो। क्योंकि क्लियर करने पे भी नहीं जा रहा है, वापस से आ जा रहा है। इस गाड़ी स्टार्ट करने के बाद में वापस से आ रहा है, क्लियर करने के बाद में गाड़ी स्टार्ट करो वापस से फॉल्ट कोड आ जा रहा है। डिस्प्ले में चेक इंजन लाइट शो कर रहा है, क्लस्टर मीटर के डिस्प्ले में। देखते हैं फिर इसको क्या है, चेक करते हैं। तो ये रहा इसका बैलेंस, इसके नीचे आता है कवर, अपने को निकालना पड़ेगा। निकाले कवर, निकालो कवर। ये हो गया धीरे हो गया। हाँ, व्हाट्सएप पर फोटो भी दी है। पकड़ लेता है, ये इसका वॉल्ट्रॉनिक का मोटर है जो ये इसका फोल्ड कोड आ रहा, तो इधर से ये 2 बोल्ट है 10 का, ये खोलेंगे सब बाहर आ जाएगा। खोलो 2 बोल्ट। इसको जब अभी निकालने के बाद जब वापस फिटिंग करना रहेगा ना, इसको सेंटर में चलेगा फिटिंग करने। अभी कैसे ओपन में है ना, ये इसको सेंटर में करके ऐसा, इसको इस डायरेक्शन में रहेगा, ऐसा फिटिंग करना रहता है इसका वॉल्ट्रॉनिक का जो ये मोटर है। देख सकते हो इस डायरेक्शन में, इसे एकदम स्ट्रेट रहना चाहिए पूरा यहाँ, नहीं तो फिर अपने को टाइमिंग, नेट कैम का टाइमिंग, एडवांस हीटर का ट्रिपल कोड आएगा, फॉल्ट कोड आएगा। पकड़ इसको, तो इस तरह ये बाहर आता है, देख सकते हो। तो ये देख सकते हैं इसका ये वॉल्ट्रॉनिक का जो मोटर का अपना इधर आ रहा था ना, तो अभी इसमें हम इसका ये मोटर चेंज कर रहे हैं। तो इसको अभी फिटिंग करते हैं, फिर इसको देखते हैं स्कैनर में फोल्ड रीड करके अपना फॉल्ट कोड आ रहा है या नहीं, क्योंकि प्रॉब्लम तो अपना इसका ही दिखा रहा था। तो इसको फिटिंग करके फिर क्लियर करके फिर चेक करते हैं। बस सारे फिक्स दो। रिंग फिक्स दिखाइए। तो ये अपना इधर फिट हो गया, इधर देख सकते हो आप। अभी क्या है ना, ये इसका सेंटर में लेना रहता है। थोड़ा ये आउट दिखाता हूँ, फॉल्ट कोड क्लियर कर। तो ये देख सकते हो, इसको ऐसा करना लेना रहता है, इसमें स्ट्रेट होना चाहिए, ऐसा पूरा स्ट्रेट। ये तो अपने को चेक इंजन लाइट या इसका वॉल्ट्रॉनिक का टाइमिंग, एडवांस टायर का फॉल्ट कोड शो करेगा। फिर एक बार स्कैनर से इसको लर्निंग कर देंगे, हो जाएगा ये। अगर ऐसा करके फिटिंग करेंगे तो अपने को लर्निंग नहीं करना पड़ेगा। अगर जो रॉन्ग करके फिटिंग करेंगे तो फिर अपने को उधर से कैलिब्रेशन यानी लर्निंग करना पड़ेगा स्कैनर से।
ये फिट हो गया। अभी इसका वाल कवर का पैकिंग फिटिंग करते हैं, कवर वाल कवर का। लाओ फिट करो, उसका पैकिंग अंदर फिट कर लो। कसका टीप आना का, कसका टीप आना। ये देख सकते हैं हमने इसका ये टाइफिट वाल कवर पैकिंग जो है ना, टाइफिट वाल कवर हमने इसमें फिट कर दिया है। अब इसके सारे 10 के बोल्ट टाइट करें, फिर इसको कंप्लीट फिटिंग करके फिर इसको स्कैनर से रीड करके चेक करते हैं। ये पूरा फिटिंग हो गया, देख सकते हो उधर। तो अभी इसको स्कैन करके चेक करते हैं। बंद कर दे रहा है। स्विच ऑन है ना। पीछे वाली कौन है? टाइम लग रहा है। सिस्टम सिलेक्शन में डायरेक्ट जाएंगे कि अपने को ईसीएम में प्रॉब्लम था। ईसीएम ओके, द फॉल कोड। तो अभी इसका हमने काम किया तो इसको भी हम क्लियर करेंगे। क्लियर फॉल कोड, स्विच मिशन ऑफ 10 सेकंड के लिए, वेट फॉर 10 सेकंड, स्विच मिशन ऑन। स्विच मिशन ऑन, वेट द फॉल्ट कोड। तो अभी यहाँ पे देख सकते हैं नो फॉल्ट कोड जो पहले आ रहा था, अभी क्लियर दिखा रहा अपना। 20,000 की मोटर है। तो यहाँ पे नो फॉल्ट कोड अभी आ रहा है। तो अभी क्या करेंगे, गाड़ी को हम स्टार्ट करके चेक करेंगे। इसमें जो डिस्प्ले में चेक इंजन लाइट आ रहा था वो आ रहा या नहीं आ रहा है। तो ये गाड़ी अभी हमने स्टार्ट किया है। तो यहाँ पे देख सकते हो पहले चेक इंजन लाइट यहाँ पे आ रहा था, वो नहीं आ रहा है, सर्विस लाइट आ रहा है। ये देख सकते हो कोई लाइट नहीं डिस्प्ले में। वापस इसको भी अब क्या करेंगे, वापस इसको रीस्कैन करके चेक कर लेंगे। बैक जाते हैं, रीड द फॉल्ट कोड, नो फॉल्ट कोड। तो अपना ये वाल्ट्रॉनिक मोटर का प्रॉब्लम था,
वो इंटरनल शॉर्ट था शायद, इसके लिए अपने को फॉल्ट कोड आ रहा था, करंट ETC शो कर रहा था, तो हमने इसे चेंज किया। तो एक बार ये वापस से गाड़ी बंद करके स्टार्ट करते। ये हमने गाड़ी बंद किया, ये वापस से स्टार्ट किया, रेस देते। देख सकते हैं कोई चेक इंजन लाइट नहीं है। तो एक बार वापस से रिटर्न चेक कर लेते, बैक जाते, पूरा वापस से ECM को रीड करते। ओके करते, हिट द फॉल्ट कोड, नो फॉल्ट कोड। तो ये अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, जो कि ये वाल्ट्रॉनिक मोटर का ही फॉल्ट था और कोई फॉल्ट नहीं था। अपना इसका RPM का इधर देख सकते हैं, ये अपना ये भी स्टेबल एकदम जगह पे स्टॉप है। अपना AC ऑन है गाड़ी का, एकदम बरोबर है। तो ये प्रॉब्लम था इसमें जो आपने देखा। मैं बाहर दिखाता हूँ आपको ना, गाड़ी अभी स्टार्ट ही है, तो कंप्लीट हमने फिटिंग भी नहीं किया है। देख सकते गाड़ी अपना स्टार्ट है। पहले क्या हल्का सा मिसिंग करता था गाड़ी और झटकता था हल्का सा। अभी सब फिटिंग करना बाकी है, सब साइड लूज ही रखा है अभी, क्योंकि हम चेक कर रहे थे, कंफर्म कर रहे थे अपना प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पे दूसरा वाला मोटर इधर रखा हुआ है, देख सकते हैं। तो ये इसका प्रॉब्लम था जो भी क्लियर हो गया है। गाड़ी बंद कर दो, पूरा कंप्लीट फिटिंग कर दो। हाँ, तो फिटिंग कर दो, बंद करो गाड़ी।